हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रियंका है और आज हम आपको लेकर आए हैं पालमपुर एक बहुत ही एक्साइटिंग और एडवेंचरस एक्सपीरियंस के लिए। अगर आपको भी ऑफ रोडिंग पसंद है तो ये एक्सपीरियंस आपके लिए भी बेहद खास होने वाला है। ये एटीवी राइड पालमपुर से लगभग 7 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये प्लेस है हिमालयन एड्रेनलिन एंड टी गार्डन, जो कि पालमपुर के राजपुर में स्थित है। यहाँ पहुँचते ही पहले आपको सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं, क्योंकि एडवेंचर के साथ सेफ्टी भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। हेलमेट पहन के और इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए अब शुरू होती है एटीवी राइड। जैसे ही राइड शुरू होती है, एक्साइटमेंट और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। कच्चा रास्ता, टर्न्स, अप्स एंड डाउन्स, एटीवी राइड का एक्सपीरियंस बिल्कुल डिफरेंट है। सबसे खास बात ये है कि यहाँ के सराउंडिंग और नेचुरल इन्वायरमेंट हमारे एक्सपीरियंस को और भी मेमोरेबल बना रहा है। एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि ये एक्सपीरियंस आप तभी ट्राई करें जब आपको ड्राइविंग अच्छे से आती है और आप जल्दी पैनिक भी नहीं करते। तो अगर आप भी पालमपुर ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो एटीवी राइड को अपने लिस्ट में ज़रूर शामिल करें। ये राइड रियली एक मेमोरेबल एक्सपीरियंस रहा हम सब के लिए। तो अगर आप सब लोगों को ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं किसी नए अगले वीडियो में किसी नई जगह पे। तब तक के लिए आप सबको मेरा बाय बाय, थैंक यू।